हाइड्रोजन गैस, ठीक है। इसकी एक खास बात ये है, जब भी हम इसको जलाते हैं, है ना, जब भी हम इसको बर्न करते हैं तो ये पॉप साउंड के साथ जो है जलती है, ठीक है। जब पीछे पीछे हो जाओ बेटा, खाना पर हाथ रख लो सब। अच्छे अच्छे प्रैक्टिकल देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।